दोस्तों, बारिश में भीगना सुन्नत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। बारिश में की जाने वाली दुआ रद्द नहीं होती। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बारिश में ये दुआ मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा सय्यिबन नाफ़िअ। तर्जुमा, ए अल्लाह, खूब नफ़ा देने वाली बारिश बरसा। लिहाजा बारिश में अपने लिए और अपने प्यारों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा दुआ किया करें। ना जाने कौन सी दुआ आपके लिए खुशियों का पैगाम ले आए। जज़ाकल्लाह।